Welcome to Jigyasu Online Classes. In today's video, we are going to discuss about the concepts of limits and derivative. We will discuss the definition of the limits, properties of the limits, and some important questions related to the concepts of limits in this particular video. Let us consider a function f of x is equal to x square minus 4 upon x minus 2. So, you know how to find the value of a function at a point. If you have to find the value of the function at x is equal to 1, so it is 1 square minus 4 upon 1 minus 2. And it is minus 3 upon minus 1, so that is 3. If you find the value of the function at x is equal to 2, then it comes out to be 2 square minus 4 upon 2 minus 2, that is 0 by 0. So, in this particular situation, the value of the function at x is equal to 2 is not known to us. X is equal to 2 par hame function ki value to pata nahi. And you need to draw the graph of the function. To kya karna hoga? Hum pata karne ki koshish karenge ki when x is equal to 2, the value of the function is not known to us. So when x is close to 2, then function is close to which value? वो हमें पता करना है. और x is close to 2 तो दो तरह से हो सकता है. अगर आप consider करो यहां पर मैंने लिया real number पर 2 को यहां locate किया. And function is f of x is equal to x square minus 4 upon x minus 2. Now we have to consider the value of x close to 2, and it can be at the right hand side of 2 and it can be at the left hand side of 2. So let us consider x close to 2 at the right hand side. Right hand side par aap mujhe closest value bataiye, nearest value of x bataiye at the right hand side of 2. So aap keh sakte hain ki that value may be 2.1. मैंने पूछा और क्लोज वैल्यू बताओ तो आप कहेंगे दैट वैल्यू इज 2.01. क्या इससे क्लोज वैल्यू भी हो सकती है और नियरेस्ट और इसके नियर और क्लोज आ सकते हैं आप तो बोलेंगे हाँ ठीक है आप जो है इसको 2.001 ले ले. इस तरीके से अगर मैं डेसिमल पॉइंट और वन के बीच में नंबर ऑफ जीरोस बढ़ाता चला जाऊंगा इंक्रीज करता चला जाऊंगा तो वैल्यू ऑफ एक्स विल बी टेंडिंग टूवर्ड्स टू फ्रॉम द राइट हैंड साइड. अब आप और क्लोज जा सकते हो बट मैंने कहा है कि आपको नियरेस्ट वैल्यू ऑफ एक्स लेना है एट द राइट हैंड साइड ऑफ टू तो वो नियरेस्ट वैल्यू इस तरह से तो मैं नहीं लिख पाऊंगा. जो भी मैं वैल्यू लिखूंगा आप क्या करोगे डेसिमल के पहले एक जीरो और इंक्रीज डेसिमल और वन के बीच में एक जीरो और इंक्रीज कर दोगे तो आप और क्लोज पहुंच जाओगे. ये सिलसिला तो चलता रहेगा. तो हम लोग इसको सिंबॉलिकली कैसे लिखते हैं देखो ये है आपका 2 प्लस 0.1 ये क्या है ये है 2 प्लस 0.01 एंड दिस इज 2 प्लस 0.001 दिस इज 2 प्लस 0.0001. इस तरीके से ये जो 2 में प्लस होने वाली वैल्यू है पहले तो ये देखो पॉजिटिव है और वो That is tending towards zero. ये two में से जो plus होने वाली value है, that is tending towards zero. If that is tending towards zero, तो x की जो value है, that is tending towards two at the right hand side. वो two की तरफ right hand side से पहुंच रही है, close पहुंच रही है. Tending x is tending towards two. If ये जो this value is tending towards zero, so let us denote this value as h. तो मैं x को क्या लूँगा? 2 plus h. We have denoted this value as h. So h kya hai? Pahli baat, h is not zero. H is a positive real number. H is a positive real number. And it is the smallest positive real number. It is closest to zero. Ye h kya hai? H is the smallest positive real number. Smallest positive real number. Agar main aapse poochta hoon, to kya aap likh sakte ho kya? लिख नहीं पाओगे आप. जीरो के जस्ट बाद जो भी नंबर है
that is the smallest positive real number and we have denoted that as h. तो h के बारे में क्लैरिटी होनी चाहिए. ये जो मैंने h सिंबल यूज किया है दैट इज द स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रियल नंबर. तो जीरो के जस्ट बाद जो भी रियल नंबर आएगा आई हैव डिनोटेड दैट एज h. तो h तो पॉजिटिव रियल नंबर है और ये जीरो नहीं है बट इट इज क्लोज टू जीरो, इट इज नियरेस्ट टू जीरो. तो अब क्या करने वाले हम लोग, इफ h इज क्लोज टू जीरो, if h is close to 0 then x is close to 2, x is close to 2 at the right hand side, 2 ki close pahunch jayega, nearest pahunch jayega from the right hand side. Ab hum dekhenge ki if x is closest, x is nearest to 2 at the right hand side, then where the value of the function is tending towards, is point par function ki value kya hai. 2 par to hame pata nahi hai bhai, to hum 2 plus h par dekhte hain. मतलब 2 के क्लोज एक 2 के राइट हैंड साइड पर एक हमने नंबर लिया 2 प्लस एच और उस पर देखते हैं व्हाट कैन बी द वैल्यू ऑफ द फंक्शन. तो देखो अब लेट अस फाइंड आउट एफ ऑफ 2 प्लस एच. एफ ऑफ 2 प्लस एच अगर हम पता करते हैं, एफ ऑफ 2 प्लस एच पता करते हैं तो ये क्या आ जाएगा, 2 प्लस एच का होल स्क्वायर माइनस 4 अपॉन 2 प्लस एच माइनस 2. और 2 प्लस एच का होल स्क्वायर क्या आएगा, 4 प्लस एच स्क्वायर प्लस 4 एच माइनस 4 अपॉन एच. 4 माइनस 4 जीरो हो गया और ये क्या आ गया, ये आ गया एच स्क्वायर प्लस 4 एच अपॉन एच. एच कॉमन लिया जाए इन द न्यूमरेटर तो क्या बचेगा, एच प्लस 4 अपॉन एच. अब देखो 0 बाय 0 इज नॉट 1, 0 बाय 0 तो नॉट डिफाइन है बट एच इज नॉट 0, h is the smallest positive real number. तो h by h क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, क्योंकि other than 0 किसी भी number को itself से divide करोगे you will get 1. तो h by h क्या मिल गया, 1 मिल गया. तो finally आपको क्या मिल गई ये value, h plus 4. अब ये बताओ if h is tending towards 0, if h is tending towards 0 then where this value is tending towards, ये किधर जाएगी, h अगर 0 के close है then this is tending towards 4, h is close to 0, so this is close to 4. इसका मतलब ये हुआ, if x is tending towards 2 from right hand side, x is tending towards 2 from right hand side, तो हम उसको 2 plus लिखते हैं. Because x is tending towards 2 from right hand side, तो चाहे जितना close पहुंच जाए, x की जो value है, that will be greater than 2. 2 से तो greater ही रहेगी. That's why we write this as 2 plus. If x is tending towards 2 from right hand side, then the value of the function is tending towards 4. The value of the function is tending towards 4. Ye jo function ki value jis number ki taraf ja rahi hai na, that number is called as right hand limit. That number is called as right hand limit. To aap ye keh sakte hain, right hand limit of the function when x is tending towards 2 from the right hand side, that is 4. Right hand limit of the function is 4. Now, अब देख आपने देखा कि if x is tending towards 2 from right hand side, then the value of the function is tending towards 4. और इस number को हम right hand limit बोलते हैं. अब क्या देखना है? X को close to 2 अब left hand side में लो. You have to consider the value of x close to 2 at the left hand side. मतलब x को आप 2 की तरफ left hand side से लाओ. और फिर देखो फंक्शन की वैल्यू कौन से नंबर की तरफ जा रही है. सो नेक्स्ट स्टेप इज वी हैव टू कंसीडर सेम फंक्शन है x स्क्वायर माइनस 4 अपॉन x माइनस 2 और आपको क्या करना है, यू हैव टू कंसीडर द वैल्यू ऑफ x एट द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ 2 नियरेस्ट टू 2. तो अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड ऑफ 2 नियरेस्ट टू 2 बोलूंगा तो आप कहोगे 1.99, कोई कहेगा 1.999, कोई कहेगा और क्लोज वैल्यू पहुंचाना है तो और एक 9 लगा दो. तो ये तो आप जितना आप 1.99999 तो वो आपका जो x आएगा वो नियरेस्ट टू 2 पहुंच नियर और क्लोज पहुंचता जाएगा x की वैल्यू 2 की तरफ. तो हम लोग इसको कैसे लिखते हैं, वी राइट दिस एज x इज इक्वल टू 2 माइनस h. अगर 2 में से स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रियल नंबर आप सबट्रैक्ट करोगे तो जो वैल्यू ऑफ x मिलेगी दैट विल बी नियरेस्ट टू एट द लेफ्ट हैंड साइड, मतलब x की वैल्यू क्लोजेस्ट टू 2 आ जाए. अब हम देखेंगे एट दिस पॉइंट,
अब x अगर आप 2 माइनस एच लेते हो तो फंक्शन की वैल्यू क्या आती है, लेट अस कंसीडर दैट f ऑफ 2 माइनस एच इज इक्वल टू 2 माइनस एच का होल स्क्वायर माइनस 4 अपॉन 2 माइनस एच माइनस 2। लेट अस सिंप्लीफाई दिस, ये क्या आ जाएगा बच्चों, ये आएगा 4 प्लस एच स्क्वायर माइनस 4 एच माइनस 4 अपॉन माइनस एच। अब ये 4 माइनस 4 जीरो हो गया, एच स्क्वायर माइनस 4 एच में एच कॉमन लिया तो एच माइनस 4 अपॉन माइनस एच। आप ये कर सकते हो माइनस को एडजस्ट कर लो, एच अपॉन एच ये 4 माइनस एच हो जाएगा। एच अपॉन एच क्या है, आपको मैंने बता रखा है एच इज नॉट जीरो, एच इज द स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रियल नंबर। तो अदर देन जीरो कोई भी नंबर को आप एक्सेप्ट से डिवाइड करते हो तो क्या मिलता है रिजल्ट, आपको 1 मिलता है। तो एच बाई एच हो गया 1, तो आपको क्या मिल गया 4 माइनस एच। अब आप देखो इफ एच इज टेंडिंग टूअर्ड जीरो, अगर एच जीरो के क्लोज है, नियरेस्ट है जीरो के, तो दिस नंबर इज क्लोज टू व्हाट, 4 माइनस एच आएगा 3.9999999। इट इज टेंडिंग टूवर्ड्स व्हाट, इट इज टेंडिंग टूवर्ड्स, दिस इज टेंडिंग टूवर्ड्स 4। आपने देखा If x is tending towards 2 from left hand side, then the value of the function is tending towards 4. तो आपने देखा कि right hand limit हमारी 4 थी। इस number को जब x की value 2 की तरफ आप left hand side से closest to 2 लाते हैं, function की value जिस number की तरफ जाती है, that number is called as left hand limit. And ये आप x की value 2 की तरफ दोनों तरफ से लाओ, closest to 2. अगर function The value of the function tends towards the same number, then we say that limit of the function exists, and this number is called as limit of the function at when x tends to 2. Limit ka meaning kya? Limit ka meaning yehi hai bachcho ki jab is function ke liye agar x ko aap close to 2 lao, closest nearest 2 lao, to dekho function ki jo value hai वो कौन से नंबर की क्लोज है, तो क्लोजेस्ट है उस नंबर को हम बोलते हैं लिमिट ऑफ द फंक्शन। अगर मैं मैथमेटिकली आपको ये बताऊं डेफिनेशन ऑफ द लिमिट, तो इसका मतलब ये है किसी फंक्शन की जो लिमिट है वो हम L कब बोलते हैं, L इज कॉल्ड एज लिमिट ऑफ द फंक्शन व्हेन x टेंड्स टू a, व्हेन x टेंड्स टू a, L इज कॉल्ड एज लिमिट ऑफ द फंक्शन when x tends to a if modulus of x minus a less than epsilon, मतलब कि x और a का जो difference है वो, और epsilon and delta में ये दो symbols consider करूंगा, ये आपके zero के बहुत close numbers हैं, तो ये दो symbols ले रहा हूं, these are the closest to zero, मतलब x और a का जो difference है वो इतना कर दो, इतना कम कर दो जो एप्सिलॉन से भी कम हो जाए, एंड एंड जब ये एक्स माइनस एक्स और ए का डिफरेंस इस नंबर से कम है तो एफ ऑफ फंक्शन की वैल्यू और एल में जो डिफरेंस है दैट इज स्मॉलर देन डेल्टा, और एप्सिलॉन एंड डेल्टा जो मैंने दो सिंबल्स लिए हैं ना, ये आपके जीरो के क्लोज नंबर है, बहुत पास नंबर है, मतलब ये है कि जब x a के बहुत क्लोज आ गया है तो फंक्शन की जो वैल्यू है वो l के बहुत क्लोज पहुंच गई है, तो हम l को क्या बोलते हैं, लिमिट ऑफ द फंक्शन। तो बच्चों फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट ऑफ अ फंक्शन क्या होना चाहिए, x को a की तरफ दोनों तरफ से लाओ, राइट हैंड साइड से एंड लेफ्ट हैंड साइड से, वैल्यू ऑफ द फंक्शन शुड टेंड्स टुवर्ड्स द यूनिक नंबर, सेम नंबर। ऐसा नहीं होना चाहिए कि x को राइट हैंड साइड से एक ही तरफ लाओ वैल्यू अलग आए, कुछ और कोई एक नंबर आए, जब लेफ्ट हैंड साइड से एक ही तरफ लाओ तो वैल्यू डिफरेंट आ जाए, तब आप बोलेंगे लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। मतलब फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ द लिमिट, राइट हैंड लिमिट एंड लेफ्ट हैंड लिमिट बोथ शुड बी इक्वल। तो बच्चों ये जो आपने पढ़ा है कि फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट, लेफ्ट हैंड लिमिट एंड राइट हैंड लिमिट दोनों इक्वल होना चाहिए, देन वी से दैट limit of the function exists and it is equal to 4. So, आप कहोगे limit of this function when x tends to 2 that is equal to 4. ये मैंने आपको अभी definition of the limit बताया है, आपको जब आपको पता चल गया what is the meaning of the limit of a function, then जिस function की limit, कुछ ऐसे functions identify किए गए हैं जिनकी limit exist करती है, तो उनकी लिमिट पता करने के कुछ मेथड्स इवॉल्व कर दिए गए हैं।
तो आपको ये सब कुछ करने की जरूरत नहीं रहेगी. बाय यूजिंग दोज मेथड्स यू कैन फाइंड द लिमिट ऑफ दोज फंक्शंस. तो अब फिर हम लोग डेफिनेशन के बाद वी विल डिस्कस दोज डिफरेंट मेथड्स टू फाइंड द लिमिट ऑफ द फंक्शन. बट आपको अगर कोई फंक्शन दिया जाए तो फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए? फर्स्ट स्टेप होना चाहिए कि यू शुड नो वेदर द लिमिट ऑफ द फंक्शन एग्जिस्ट और नॉट. पहले तो ये देखना पड़ेगा कि लिमिट एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी. और अगर लिमिट एग्जिस्ट करती है तो देन व्हाट विल बी द लिमिट ऑफ दैट फंक्शन. मैं एक और क्वेश्चन लेता हूं जिससे आपको लिमिट की क्लैरिटी आ जाएगी. और अभी ये फंक्शन है, ये जो फंक्शन दिया गया है, इस फंक्शन की लिमिट पता करने का एक मेथड भी बताऊंगा और उस मेथड से फिर आप इस फंक्शन की लिमिट पता कर लेंगे. ठीक है, तो एक और क्वेश्चन लेते हैं. ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन आप लोगों ने सेकंड चैप्टर में 11th क्लास में स्टडी किया होगा. ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, मॉडुलस फंक्शन, ये दो आपने बहुत डिटेल में फंक्शंस को पढ़ रखा है. तो लेट अस कंसीडर अ ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन. अगर मैंने कहा फाइंड द लिमिट ऑफ दिस फंक्शन व्हेन x टेंड्स टू 2, लिमिट ऑफ दिस फंक्शन ब्रैकेट x व्हेन x टेंड्स टू 2, तो आपको करना क्या है? How to decide the limit of this function? पहले आपको यह देखना पड़ेगा कि limit of this function exist करती है या नहीं, और how to check that? वो देखना है. तो function क्या है यहां पर? Function है आपका greatest integer function. और x क्या है? X tends to 2 है. तो limit of the function exist कब करती है? मैंने अभी आपको method बताया है. X को 2 के close आप right hand side में देखो. अब देखो भाई 2 है यहां पर, 2 के right hand side पर कोई number लो, 2 के राइट हैंड साइड पर नंबर आप क्या लेंगे? बट दैट शुड बी नियरेस्ट. तो 2.0000001, हमने उसको सिंबॉलिकली कैसे लिखा है? 2 plus h. तो अगर आप लोग राइट, अब मैं अभी मैथ स्टेप्स पे नहीं जाऊंगा, प्रेजेंटेशन पर नहीं जाऊंगा, सिर्फ मैं डेफिनेशन की बात करूंगा. तो अगर मैं राइट हैंड लिमिट की बात करता हूं, तो राइट हैंड लिमिट क्या आएगा? राइट हैंड लिमिट का मतलब x टेंड्स टू 2 फ्रॉम द राइट हैंड साइड. तो राइट हैंड साइड से x को अगर 2 की तरफ लाओगे तो x की वैल्यू चाहे वो जितनी हुई हो 2 से तो ग्रेटर रहेगी, और वो 2 से ग्रेटर हम 2 plus का मतलब है 2 से 2 में हमें प्लस करना है स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रियल नंबर, और वी हैव डिनोटेड दैट स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रियल नंबर एज h. तो मैं वो क्या लूंगा? 2 plus h. तो राइट हैंड लिमिट में तो हमारा क्या आएगा? ब्रैकेट ऑफ 2 plus h. अभी मैं इसका प्रेजेंटेशन भी बता दूंगा हाउ टू राइट दिस. ठीक है, डेफिनेशन पढ़ लेते. अब देखो भाई, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की डेफिनेशन क्या है? इट इज ऑलवेज एन इंटीजर, आउटपुट इज ऑलवेज एन इंटीजर. अच्छा, अब क्या बताया गया था? ब्रैकेट के अंदर अगर कोई इंटीजर है तो आउटपुट क्या मिलता है? सेम इंटीजर. ब्रैकेट ऑफ 2, 2. ब्रैकेट ऑफ 3, 3. ब्रैकेट ऑफ 4, 4. ब्रैकेट ऑफ -1, -1. मतलब ब्रैकेट के अंदर अगर इंटीजर है तो आउटपुट आपको सेम इंटीजर मिलता है. मतलब कि ये ऐसा रूल है जो किसी भी इंटीजर को इटसेल्फ के साथ रिलेट करता है. दूसरी बात, अगर ब्रैकेट के अंदर आपने कोई ऐसा रियल नंबर लिखा है जो इन बिटवीन टू इंटीजर है, अगर x इन बिटवीन टू इंटीजर है लाइक 2.9, तो आउटपुट क्या आता है? आपको बताया गया था x की वैल्यू 2 इंटीजर्स के बीच में है तो आउटपुट आता है उन दोनों इंटीजर्स जिसके बीच में है उनमें से स्मॉलर इंटीजर के इक्वल आता है. तो ब्रैकेट 2.9 क्या होता है? 2 होता है. अब बताओ 2 plus h, 2 तो है नहीं, 2 में से कुछ प्लस हो रहा है, और क्या हो रहा है? स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रियल नंबर प्लस हो रहा है. स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रियल नंबर मतलब 0 से थोड़ा सा ज्यादा है. तो ये 2.0000001 आएगा. ये कुछ भी आएगा, रहेगा तो ये 2 और 3 के बीच में. तो अगर ये 2 और 3 के बीच में है तो आउटपुट क्या आएगा? 2 आएगा. तो हमने अभी प्रेजेंटेशन की बात नहीं की, मैंने सिर्फ अभी आपको डेफिनेशन बताया कि राइट हैंड लिमिट क्या होगी. राइट हैंड लिमिट विल बी 2. अब लेफ्ट हैंड लिमिट की बात कर लो. अगर मैं लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करूंगा तो x will be टेंडिंग टुवर्ड्स 2 फ्रॉम लेफ्ट हैंड साइड. सो वो नियरेस्ट टू 2 पहुंचना चाहेगा तो 2 से थोड़ा सा तो कम रहेगा ना. कितना भी क्लोज पहुंचा दोगे 2 से स्मॉलर रहेगी वैल्यू. तो उसको लिखते हैं 2 माइनस का कितना का माइनस करना है? बाय द अमाउंट h. तो हम लोग ये लिखेंगे, ये आएगा 2 माइनस h. 2 माइनस h की जब बात होगी तो 1.99999 ये जो नंबर है ये 1 और 2 के बीच में है. 1 और 2 के बीच में है तो ब्रैकेट क्या करेगा? आउटपुट क्या देगा? 1 देगा. तो लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आएगी? 1. लेफ्ट हैंड लिमिट इज 1.
आपने देखा बच्चों यहां पर इस फंक्शन के लिए लेफ्ट हैंड लिमिट इज वन, राइट हैंड लिमिट इज टू। जब आप टू की तरफ राइट हैंड साइड से ला रहे हो एक्स को, तो वैल्यू ऑफ द फंक्शन इज टेंडिंग टूवर्ड्स टू। जब लेफ्ट हैंड साइड से एक्स को टू की तरफ ला रहे हो, देन द वैल्यू ऑफ द फंक्शन इज टेंडिंग टूवर्ड्स वन। दीज टू नंबर्स आर नॉट सेम, मतलब LHL इज नॉट इक्वल टू RHL, LHL इज नॉट इक्वल टू RHL, therefore limit of this function when x tends to 2 does not exist। ये लिमिट तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगी। तो बच्चों यहां पर जो अभी मैंने एक एग्जांपल लिया है, माय ऑब्जेक्टिव इज टू क्लियर द डेफिनेशन ऑफ द लिमिट। अभी मैं स्टेप्स कैसे लिखते हैं, प्रेजेंटेशन क्या होना चाहिए, वो सारा डिस्कस करूंगा। तो यहां पर आप देख सकते हो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की जो लिमिट है, किसी भी इंटीजर पर पता कर लो। अभी मैंने 2 पर पता किया, आप 3 पर करो, 4 पर करो, 5 पर करो, ऑल इंटीग्रल पॉइंट पर लिमिट ऑफ द ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन डज नॉट एग्जिस्ट। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की लिमिट किसी भी इंटीग्रल पॉइंट पर एग्जिस्ट नहीं करेगी। अदर देन इंटीजर्स आप किसी भी पॉइंट पर अगर पता करेंगे तो लिमिट ऑफ द ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन विल एग्जिस्ट। ठीक है बच्चों, तो अभी मैंने क्या बताया, अभी आपको मैंने बताया डेफिनेशन ऑफ द लिमिट। अब अगर हमें पता चल जाए कि फंक्शन की लिमिट, कुछ ऐसे फंक्शंस आइडेंटिफाई किए गए हैं जिनकी लिमिट ऑलवेज एग्जिस्ट करती है, मतलब कि राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट इक्वल आती है, ऐसे फंक्शंस के लिए फिर हम लोगों को कुछ मैथड्स पता हैं और हम उन मैथड्स को यूज करते हुए उनकी लिमिट्स पता कर सकते। जैसे मैंने एक क्वेश्चन लिया था बच्चों, स्टार्टिंग में लिमिट ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस फोर अपॉन एक्स माइनस टू एक्स टेंस टू टू। अब अगर बच्चों ऐसा हो कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में दोनों, न्यूमरेटर में भी एक पॉलिनोमियल हो और डिनोमिनेटर में भी एक पॉलिनोमियल हो, और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो पॉलिनोमियल दिए गए हैं उनका फैक्टराइजेशन पॉसिबल हो, और ऐसा फैक्टर डिलीट हो जाए जिसकी वजह से डिनोमिनेटर में जीरो हो रहा, तो हमारे पास एक मैथड है, फैक्टराइजेशन मैथड, जिससे हम उस फंक्शन की, उस तरह के फंक्शंस की लिमिट्स को पता कर सकते हैं। सो जैसे यहां पर देखो, यहां पर हम लोगों के पास एक जो मैथड है फैक्टराइजेशन मैथड से हम इस फंक्शन की लिमिट पता कर सकते हैं। तो आपके एनसीईआरटी बुक में बच्चों फैक्टराइजेशन मैथड पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस रखे गए हैं, आप ये मैथड वहां यूज कर सकते हैं। इसको देखो क्या करना है, अगर हमें, अब हम इसमें क्या है, ऐसे फंक्शंस को आइडेंटिफाई कर लेंगे तो यहां लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट हमें पता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, और हम डायरेक्ट इसका आंसर बता देंगे। तो कब लेफ्ट हैंड लिमिट और कब राइट हैंड लिमिट नहीं निकालेंगे, कब पता करेंगे, ये कैसे पता चलेगा? तो ये जो एक सिचुएशन मैंने बताई है, कभी भी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो पॉलिनोमियल दिए गए हैं उनको फैक्टराइजेशन के बाद में ऐसा फैक्टर अगर कैंसिल आउट हो जाए, डिलीट हो जाए, जिसकी वजह से डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है, तो फिर हम ऐसे फंक्शंस के लिए, ऐसे फंक्शंस की लिमिट के लिए लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट नहीं पता करेंगे। ठीक है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हो, मॉडुलस फंक्शन हो, या डिफरेंट रेंज में फंक्शन डिफरेंट डिफाइन किया गया हो, ऐसी सिचुएशन में हम ऑलवेज पहले चेक करेंगे कि लिमिट एग्जिस्ट करेगी या नहीं। इफ दैट एग्जिस्ट देन व्हाट विल बी द लिमिट, वो पूरा डिस्कशन होगा। तो डिवाइड कर लेंगे हम लोग टाइप्स में और उन टाइप्स को सभी को डिस्कस करते हैं। यहां पर बच्चों, यहां पर आप न्यूमरेटर को फैक्टराइज करो, एक्स स्क्वायर ये 2 का स्क्वायर अपॉन एक्स माइनस टू एक्स टेंस टू टू। अब बच्चों ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर की आइडेंटिटी यूज करते हैं इन द न्यूमरेटर, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा लिमिट एक्स टेंस टू टू और एक्स प्लस टू इंटू एक्स माइनस टू अपॉन एक्स माइनस टू। बच्चों एक्स इज टेंडिंग टूवर्ड्स टू है, एक्स इज क्लोज, एक्स टू की तरफ जा रहा है, एग्जैक्टली टू नहीं है, हम लिमिट पता कर रहे हैं। लिमिट का मतलब है कि वेन एक्स विल बी nearest to 2, तो फंक्शन की वैल्यू कौन से नंबर के नियरेस्ट होगी, वो नंबर पता करने वाले हैं। तो x exactly 2 नहीं है, तो क्या हो जाएगा, x minus 2 0 नहीं होगा फिर,
तो फिर अगर जीरो नहीं होगा तो ये जीरो नहीं है तो दिस अपॉन दिस क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। फिर फाइनली क्या बचेगा, फाइनली बचेगा ये एक्स प्लस टू और एक्स टेंड्स टू टू। अब क्या करना है बच्चों, एक्स टेंड्स टू टू, तो जब x क्लोज टू टू जाएगा तो ये कौन से नंबर के क्लोज होगा, ये वो नंबर पता करने के लिए। अगर देखो अब तो डिनोमिनेटर, अभी तक क्या था, अगर इस सिस्टम में आप x की वैल्यू टू रख देते तो डिनोमिनेटर हो जाता जीरो, ठीक है, तो अब x की वैल्यू टू नहीं रख सकते थे। अगर कोई ऐसा पॉलिनोमियल मिल जाए जिसमें x की वैल्यू टू रखने पर डिनोमिनेटर में जीरो नहीं हो रहा है, तो आप x की ये वैल्यू टू रख दो उस पॉलिनोमियल में, तो आपको वो नंबर मिल जाएगा जिधर फंक्शन विल टेंडिंग, where the function, the value of the function will tends towards, if x is tending towards 2. तो अब मुझे वो number कैसे मिलेगा, x की value 2 exactly रख दीजिए, तो ये आ जाएगा 2 plus 2 and that is 4. आपको बच्चों मैंने जब left hand limit और right hand limit से बताया था तो यही 4 आया था ना, दोनों values equal आई थी। तो अब देखो ऐसे functions के लिए हमें left hand limit और right hand limit निकालने की जरूरत नहीं है, हमने factorization method से इस फंक्शन के लिमिट को पता कर ले। और भी मेथड्स हैं जिनको हम यूज करते हुए इस तरह के क्वेश्चंस की लिमिट, इस तरह के फंक्शंस की लिमिट्स पता कर सकते हैं। आई विल डिस्कस इन डिटेल अबाउट दोस मेथड्स। एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं आपकी एनसीईआरटी बुक का बेस्ड ऑन फैक्टराइजेशन मेथड, और वो मैंने क्वेश्चन लिया बच्चों आपकी बुक में एनसीईआरटी में एक्सरसाइज 13.1 जो दी गई है उसका क्वेश्चन नंबर 8 लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है बच्चों एक्सरसाइज 13.1 ऑफ एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर 8 देखो, वो मैंने लिया है लिमिट एक्स टू द पावर 4 माइनस 81 अपॉन 2x स्क्वायर माइनस 5x माइनस 3 एंड x टेंड्स टू 3। बच्चों ये इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, आप ट्राई कर सकते हो। आप यहां पर देखो एक पॉलिनोमियल है न्यूमरेटर में, एक पॉलिनोमियल है डिनोमिनेटर में। अभी अगर x इज इक्वल टू 3 रख देंगे, आप x इज इक्वल टू 3 रख करके देखो, यहां 3 रखो 9 × 2 = 18 आएगा, माइनस 5 × 3 = 15, 18 − 15 = 3, 3 − 3 = 0, डिनोमिनेटर में 0 आ रहा है, डिनोमिनेटर में अभी 0 हो रहा है, न्यूमरेटर में भी 0 हो रहा है, 0/0 की सिचुएशन है। अभी हम इसको डायरेक्ट x की वैल्यू 3 रख करके नहीं सॉल्व कर सकते, तो 0/0 की जब सिचुएशन आती है और न्यूमरेटर में भी पॉलिनोमियल है, डिनोमिनेटर में भी पॉलिनोमियल है, तो लेट अस फैक्टराइज द न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर इफ पॉसिबल। तो देखते हैं, यहां तो पॉसिबिलिटी है, क्या करेंगे बच्चों, यहां पर इसको लिखो एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, और ये क्या है, ये तो 9 का स्क्वायर है, और बच्चों डिनोमिनेटर में भी फैक्टराइजेशन मेथड स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से हो सकता है। देखो यहां पर प्रोडक्ट कितना चाहिए, -6 x2, तो स्प्लिट करो मिडिल टर्म को, -5x को क्या लिखोगे, -5x को क्या लिख सकते हो, -6x + x लिख सकते हो, -6x + x लिख सकते हो। तो बच्चों मैंने लिखा 2x² - 6x + x -3 और x → 3, ठीक है। अब न्यूमरेटर में a² - b² की आइडेंटिटी यूज करो, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा a² - b² होगा a + b × a - b, और बच्चों डिनोमिनेटर में देखो टेक दीज टू टर्म्स टुगेदर, तो 2x कॉमन लेंगे तो क्या आएगा x - 3, यहां पर +1 कॉमन ले लेते हैं तो x - 3 और x → 3। अब बच्चों ये हम लोग यहां पर डिस्कस कर लेते हैं, ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा लिमिट x → 3 और x² + 9, और यहां आप अगेन आप आइडेंटिटी यूज कर सकते हो x² - 9 में, 9 को क्या लिखो 3 का स्क्वायर, ये 3 का स्क्वायर लिख दो तो आ जाएगा x + 3 × x - 3, और डिनोमिनेटर में x - 3 is common और ये आ जाएगा 2x + 1। अब बच्चों देखो x - 3 upon x - 3 1 हो जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा लिमिट x → 3 x² + 9 × x + 3 upon 2x + 1। अब देखो डिनोमिनेटर में x की वैल्यू 3 रखोगे तो ये क्या 0 हो जाएगा, नहीं होगा, तो आप x की वैल्यू 3 रख दो, x की वैल्यू 3 रखने पर आपको लिमिट ऑफ द फंक्शन मिल जाएगी, क्या आ जाएगा 3 का स्क्वायर + 9 3 + 3 upon 2 × 3 + 1,
यू विल गेट द आंसर. अब आप इसको पता कर लो, दिस विल बी द लिमिट ऑफ द फंक्शन. तो अभी मैंने बच्चों आपको फैक्टराइजेशन मेथड पर बेस्ड क्वेश्चन कराया है. इन नेक्स्ट वीडियो अभी आपको डिफरेंट मेथड्स और डिस्कस करके बताऊंगा. तो आप